हेलो डॉक्टर साहब आप थोड़ा जल्दी आ जाते ना, मेरे भाई की कुछ ज्यादा ही तबीयत खराब है। अरे भाई रुक जा, सब्र कर, डॉक्टर साहब आते ही होंगे। आप भी ठीक करके देता हूँ। राम राम जी। राम राम जी। ये क्या हो गया? सुन, हमको इंजेक्शन नहीं लगाना पड़ा। कहाँ गया बे? ये भोसड़ी वाली बिल खोदना। कहाँ भी ये हो क्या रहा है साला? बड़ी जल्दी अब देख तू। अरे बड़ी भैया, मालिक की कसम का चला 1% नहीं होने देता। कहाँ गवा सार? बड़ा हरामी हो। अब तू क्या देख, तेरी औकात मैं दिखाता। ये क्या बात हुई? तू तो गया बेटे। हाँ बहुत सही। अबे साले, अब पकड़ ही ली, अब बता कहाँ भाग के जाएगा तू? अरे डॉक्टर साहब, मेरे भाई को ऐसी गोली देना जल्दी से ठीक हो जाए। अच्छा ठीक है, ऐसों के लिए तो मैं खास गोली रखता हूँ। लेकिन 1 सेकंड। अरे डॉक्टर साहब, तुमने तो मेरे भाई को गोली मार दिया। रुको, मैं अभी पुलिस वाले को कॉल करके बताता हूँ। खत्म हो गया भैया मैटर। बाय बाय, टाटा।